सोनिक इलेक्ट्रॉनिक्स एलईडी टीवी स्मार्ट टीवी रिपेयर सर्विस सेंटर में आप सभी का स्वागत है। हमारे यहाँ सभी ब्रांड्स के एलईडी टीवी 4K एंड्रॉयड टीवी फ्रेमलेस एलईडी टीवी रिपेयर करे जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आज हमारे पास ये कोरियो का 55 इंच का 4K एलईडी टीवी रिपेयर होने आया है। ये देखिए, ये इसमें पुराना बोर्ड है। ये इसका, ये देखिए इसका बोर्ड का नंबर है। ये देखिए TP.HV553.PC821। ये 55 इंच का 4K मदरबोर्ड है कोरियो का। और इस बोर्ड में प्रॉब्लम है कि इसके प्रोसेसर में प्रॉब्लम आ रही है, ये स्टैंड बाई में चला जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, और ये नॉट रिपेयरेबल है, तो इसमें हमने ये नया मदरबोर्ड इंस्टॉल किया है। ये देखिए, ये 55 इंच का लेटेस्ट मदरबोर्ड है 4K। ये देखिए, जिसका मॉडल नंबर ये है SP63211.2। ये देखिए, इसकी काफ़ी अच्छी बैकलाइट की जो वोल्टेजेस हैं इस पर 200 वोल्ट तक सपोर्ट करता है। और ये देखिए, इसका टिकॉन है, ये 4K का BOE का लगा हुआ है। इसमें 6+6 ऑफ लगी हुई है। ये देखिए 1 2 3 4 5 6, ये 6 राइट में है, 6 ही लेफ्ट में है। ये टोटल 12 ऑफ का पैनल है। और इसमें ये देखिए, इसका वॉइस कंट्रोल वगैरह सब कुछ सपोर्ट करता है ये मदरबोर्ड। मार्केट में जो एक्सटर्नल मदर रिमोट आता है वॉइस कंट्रोल, वो भी सपोर्ट करता है। और आज हम चेक करेंगे। ये देखिए, ये LVDS की वायर है। ये हमने स्पीकर सॉकेट कनेक्ट किया, ये IR हो गया हमारा। और ये देखिए, ये बैकलाइट के कनेक्शन है यहाँ पे। ये रहा। ये अभी इसका जो लोड है, इसमें 6 वोल्ट की स्ट्रिप लगी हुई है, जिसका लोड है अभी 150 वोल्ट का। ये सीरीज़ में कनेक्टेड है। और ये आपका आउटपुट जो है इसकी 190 वोल्ट तक है। ये 55 इंच में काफ़ी अच्छा चलता है ये वाला मदरबोर्ड। आइए चेक करते हैं हमारा टीवी कैसा चल रहा है, और इसके प्रोग्राम चेक करते हैं। ये हमारा ओल्ड मदरबोर्ड है। आइए फ्रेंड्स, चेक करते हैं हमारा टीवी कैसा चल रहा है। ये देखिए, ये कोरियो का है। ये देखिए, हमने पावर प्लग इन कर दी है। ये देखिए, रेड लाइट आ रही है स्टैंड बाई की। ये इसके साथ SB का रिमोट ये वाला आता है फ्री। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पावर ऑन करी। ये देखिए, ब्लू लाइट हो गई। ये देखिए, इसका जो लोगो है ये स्मार्ट टीवी लिखा हुआ आता है इस पर। ये देखिए, ये एंड्रॉयड आएगा फिर। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा टीवी ऑन हो गया है। ये देखिए, ये इसका होम पेज है। ये देखिए, इसकी रैम और इंटरनल स्टोरेज चेक करते हैं। ये देखो, ये 8 GB इसका रूम है, और रैम इसकी 1.5 GB है। एंड्रॉयड 9 वर्जन है, ये लेटेस्ट है अभी। ये देखिए, ये देखिए, इसमें सभी ऐप्स प्री इंस्टॉल हैं पहले से ही। प्ले स्टोर है, ये मेरा कास्ट है, यूट्यूब है, फैक्टॉइड, अमेज़ॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स। आइए यूट्यूब चेक करते हैं। चला जाता हूँ मैं अपनी धुन में, यूं बीते दिन। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा टीवी बिल्कुल ओके चल रहा है।
ये देखिए, ये कोरियो का है। ये देखिए फ्रेंड, आज तो साइकिल भी टली लग रहा है मुझे। 5